जब पवन शर्मा की सिस्टम बजती है तब सामने वाला विजय वाघेला की सिस्टम बंद कर देता है। डीजे धवल इन घर में क्या घमंड बहू હતો ને તને તારી સિસ્ટમ ઉપર જ્યારે તું અમારી સિસ્ટમ અમે આવ્યો ત્યારે કઈ ગયો તારો ઘમંડ? आजा आजा विजय वाघेला के बच्चे आजा। पवन शर्मा तुम्हारा बाप है और बाप ही रहेगा। मुझे पसंद करने वाले करोड़ों लोग हैं बाहर।